दोस्तों यदि आपको खांसी हो रही है और गाजर से यदि ठीक करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। खांसी में बहुत अच्छा आराम मिलता है। इसमें आपको करना क्या है, गाजर का जूस बनाना है। इस गाजर के जूस में आपको काली मिर्च डालनी है, अच्छी मात्रा में डालनी है। डालने के बाद में इसको थोड़ा गर्म करना है। गर्म करने के बाद में जैसा पीने जैसा हो जाए, थोड़ा सा जिसको अपन बोलते हैं ल्यूक वार्म, वो पी के आप सो जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, एक लाइक बनता है।